अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे। मार्केट में हमेशा मिक्स दाना रेडी मिल जाता है, लेकिन मैं अपनी बर्ड्स के लिए कुछ अलग करता हूँ। मैं ख़ुद मार्केट से जाके अलग अलग दाना सेलेक्ट करता हूँ, साफ़ सुथरा और फ्रेश अपनी मर्ज़ी से। हर दाने को केयरफुली देख कर उठाता हूँ, क्योंकि मुझे पता है मुझे मेरी बर्ड्स के लिए बेस्ट चाहिए। मेरी कोशिश होती है कि उनकी डाइट हेल्दी और नेचुरल हो, क्योंकि उनकी ज़िंदगी और खुशी मेरी ज़िम्मेदारी है। फिर मैं इनको अपने हाथ से मिक्स करके एक परफेक्ट ख़ुराक बनाता हूँ। ये सिर्फ दाना नहीं, मेरी मोहब्बत और केयर का एक हिस्सा है। जब मैं इनको देता हूँ और वो खुशी से खाते हैं, तो दिल को सुकून मिलता है कि मेरी मेहनत रंग ले आई। जैसा कि अब आप देख सकते हैं कि दाना अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। दाने की क्वालिटी और मेयार आपके सामने है। अब ये हमारी बर्ड्स के लिए बिल्कुल रेडी है। तो ये रेडी है मेरे परिंदों की बेहतरीन और साफ़ सुथरी डाइट।